Tosh is a lovely village, like 30 किलोमीटर है कसौल से, and it is a beautiful place. You can see the view around. And यहाँ पे 150 से लेकर 500 रुपये तक में इतने सही रूम्स मिल जाते हैं आपको. It is very cheap. लकड़ी के घर में रुकना है, then it is 150 on sharing basis. अगर आपको वैसे इंडिविजुअल होटल लेना है तो होटल लाइक these just for ₹500. Now we are moving to कुटला. एक इनसे लोकल से बात करके पता लगा there is a small waterfall around here. There are many waterfalls around. Like आप ये देखो, that's also one of the waterfall. That's man-made and that one is natural. तो देखते हैं. 1 घंटे का, I think 1-1.5 घंटे का इन्होंने हमें कहा कि ट्रैक है. And we have this lovely guide with us. अभी हेलो छोटे. तो आपको ऐसे ऐसे डॉग्स वगैरह मिल जाएंगे जो आपको गाइड करेंगे पूरा. So yes, we have finally reached the waterfall. यहाँ पे खूब सारे कैंप्स हैं. Some good music to enjoy, relax and chill. And finally we have reached Tosh waterfall. It's a beautiful waterfall out here. यहाँ पे साथ में कैंप्स है खूब सारे. लाइक यहाँ पे थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान आपको मिल जाएगा अच्छे से, मैगी वगैरह ये सब. और इसके बाद अगर आप स्टे करना चाहते हो, देयर आर कैंप्स, आप यहाँ पे स्टे कर सकते हो. बट आई विल रादर रिकमेंड कि आप तोश में रहो, क्योंकि तोश में इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ पर कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलने वाली. तो रात के टाइम एक इतना अंधेरा होता है. हाँ, इनके पास सोलर लाइट्स वगैरह वो सब है, बट स्टिल आई विल बेटर सजेस्ट आप वहाँ पे जाओ. यहाँ के लोगों को रिस्पेक्ट करो, रिस्पेक्ट देयर कल्चर, रिस्पेक्ट देयर थॉट्स. और कुछ भी आपको अगर यहाँ से सेब वगैरह ये कुछ खाना है तो आप किसी से पूछो, दिल बड़े प्यार से आपको कोई भी चीज़ दे देंगे, है ना. तो बट आस्क देम और डू नॉट डिसरिस्पेक्ट देम. चाहे आप खाओ पियो कुछ भी करो, टेक केयर ऑफ देयर कल्चर, टेक केयर ऑफ देम. तभी आपको वो फ्रेंड्स वाली फीलिंग उनके साथ भी आई. एंड दिस गाय इज सो गुड आउट हियर. इसने हमें सारा बताया कि भाई आप यहाँ जाओ, यहाँ घूम के आओ. और इसके थ्रू हम जा रहे हैं आगे. वो क्या चट्टान है. तो गाइस हम श्लोम कैफ़े पहुँचे हैं. एंड आई हैव ऑर्डर्ड अ वेज थुपका. थुपका इज़ वेरी टेस्टी. बॉइल्ड वेजिटेबल्स और नूडल्स का एक ये सूप है, बट इट इज़ वेरी टेस्टी. So guys, this is the end of the Tosh trek. टोश से आप कुटला तक जाओ, ट्रैक करो, वेरी नाइस ट्रैक. रास्ते में बहुत सारे वाटरफॉल्स हैं. यू विल सीरियसली एंजॉय द वेदर आउट हेयर एंड द एटमॉस्फेयर अराउंड हेयर इज सो वंडरफुल. बट टेक केयर ऑफ वन थिंग.
कि आपको यहाँ पे गंदगी नहीं फैलानी है, अपनी प्लास्टिक बॉटल वगैरह कुछ मत फेंक के जाओ यहाँ पे, चिप्स वगैरह कीप इट इन योर बैग, थ्रो इट जहाँ पे ये यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट हो सकता है, एटलीस्ट टू दैट प्लेस, ताकि यहाँ की ब्यूटी क्लीन रहे, नेचर क्लीन रहे, आप दोबारा हो तो आपको मज़ा आया नहीं। एंड डू लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल फॉर मोर कंटेंट। लव यू गाइस।